Mais avant tout, fais bouger la tête. हाय गाइस, मेरा नाम है सरोज कुमार और आप देख रहे हैं टेक्निकल एसके। आज मैं बताने वाला हूँ मतलब रिंगटोन के बारे में, जो आप मतलब रिंगटोन सेट कर सकते हैं बहुत ही आसानी तरह से। मतलब जिसमें आप मतलब बॉलीवुड सॉन्ग के ही रिंगटोन रहेगा। जैसे दूसरा आप कोई मतलब ऐप डाउनलोड करते हैं, उसमें बॉलीवुड सॉन्ग का आप खोजते हैं लेकिन वहाँ से मिलता नहीं। वहाँ पर आपका सर्च का बटन भी है, आप जो भी सर्च कर सकते हैं उसमें, और वो रिंगटोन पूरा अपडेट मिल जाता है। जो न्यू सॉन्ग आता है उसका रिंगटोन अपने आप बन के आ जाता है। और देख सकते हैं वहाँ पर बहुत ही अच्छा रिंगटोन दिया हुआ जो बॉलीवुड का रिलेटेड है। बहुत जन को अच्छा नहीं लगता कि बहुत फालतू मतलब ऐसे फ़ोन का जैसे कि सैमसंग नोकिया फ़ोन वही सब का रिंगटोन दिया रहता है। इसमें नहीं है कि इसमें बहुत अच्छा रिंगटोन दिया है, बॉलीवुड के रिलेटेड है, दिया हुआ है, सब कुछ दिया हुआ है। आइए देखते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हमारे चैनल में नए आए हैं तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा नया आया तो। और चलिए वीडियो को देखते हैं, फ़ोन के स्क्रीन में आते हैं। चलिए वाले हैं रिंगटोन के बारे में। चलिए रिंगटोन में आते हैं। चलिए आप फर्स्ट ये लोग खोलेंगे ऐप तो आप परमिशन मांगेगा, आप वहाँ पर परमिशन दे देंगे। जो जैसे कॉमन ये है वहाँ से आप कर सकते हैं बहुत ही आसानी तरह से, और सब करने चल सकता है। हाँ चलिए देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है ऐप में। रिंगटोन कैसे सेट करते हैं सब कुछ दिखाएंगे यहाँ पर। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप साइन इन कर सकते हैं, और हम नहीं किए हैं, आप भी मत कीजिए। यहाँ पर साइन इन करके कोई फ़ायदा नहीं है। आपको रिंगटोन जानना है, आप यहाँ पर रिंगटोन कर सकते हैं। और यहाँ पर होम में जाइए, यहाँ पर देखिए यही सब दिया हुआ है। और यहाँ पर अपलोड यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपको फेसबुक का सबको का आईडी रहता है, मेरा आईडी नहीं है, मेरा इंस्टाग्राम है, इंस्टा आईडी। और यहाँ पर फेसबुक आप यहाँ से कर सकते हैं, या ईमेल डाल सकते हैं गूगल। और यहाँ पर नॉट नाउ अभी कर रहे हैं हम, और दिया हुआ है। चलिए देखते हैं। और कुछ दिया हुआ है यहाँ पर, आप शेयर कर सकते हैं कोई फ्रेंड को आपका भाई होगा। रिंगटोन आपको बहुत जन को ज़रूरत होता है रिंगटोन का, तो यहाँ पर आप शेयर कर सकते हैं। और बहुत कुछ दिया हुआ है। और यहाँ पर देखिए एग्जिट, यहाँ पर एग्जिट करना है। और इसके लिए क्या क्या सॉन्ग दिया हुआ है, क्या क्या नहीं, सब देखते हैं ऑन करके। देखिए आप यहाँ से सुन भी सकते हैं। देखिए आप यहाँ पर सब बॉलीवुड सॉन्ग भी मिलेगा। आप कुछ दूसरा भी यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, वो भी अवेलेबल है। देखिए पुराना भी सॉन्ग मिलेगा, सब कुछ सॉन्ग मिलेगा। आप यहाँ से देख आसानी तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए आपको मान लीजिए कोई डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पर आइए। देखिए यहाँ पर डाउनलोड का बटन है, देखिए हम मार दे रहे डाउनलोड। देखिए अभी हो रहा है डाउनलोड, यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है। कुछ परमिशन चाहिए तो यहाँ से आप कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। सेट अलार्म, यहाँ पर आप अलार्म भी सेट कर सकते हैं। जो भी आपको अलार्म चाहिए तो यहाँ पर अलार्म भी सेट कर सकते हैं। और ये मतलब कॉन्टैक्ट रिंगटोन, मतलब किसी का आपका मतलब अलग अलग कोई भी आपका फ्रेंड का उसमें एक ही रिंगटोन करना है तो यहाँ पर आपको यहाँ पर कर सकते हैं बहुत ही आसानी तरह से। और देखिए क्या क्या दिया है, देखते हैं। और देखिए यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन, मतलब मैसेज आएगा तो यहाँ पर आप मैसेज जो ऐप आता है, मतलब ये आता है कभी मैसेज करता तो ये रिंगटोन बजेगा। और क्या, और इसमें आप सुन सकते हैं दूसरा में। और यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर कोई भी न्यू आया है तो देखिए यहाँ पर कोई भी न्यू आया है तो, और यहाँ पर आप लाइक कर सकते हैं वीडियो, मतलब ये आया है तो मतलब सॉन्ग अच्छा है तो। और नहीं भी करने से होगा, ऐसे कोई बात नहीं है। और ज़्यादा कुछ दिया हुआ नहीं है। और देखिए ये
ये लो कुछ नहीं है ज़्यादा, ये लो छोड़ दीजिए। आप रिंगटोन सेट कीजिए और ये लो क्या दिया है, ये देखिए न्यू देखिए सेट कौन सा भी यहाँ पर अवेलेबल है। ये देखिए आईफोन का रिंगटोन आपको अच्छा ही कोई भी रिंगटोन चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए न्यू सब है। और यहाँ पर देखिए लव का भी यहाँ पर अवेलेबल है। देखिए सब अवेलेबल है यहाँ पर। लव चाहिए या कुछ चैनल चाहिए सब यहाँ पर मिल जाएगा आपको। देखिए सब इसी सब चल जाएगा, देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर सब कुछ मिलेगा आपको। आईफोन का चाहिए न्यू का मिलेगा यहाँ पर न्यू। देखिए सब आपको कहीं मिलेगा नहीं, गूगल में मिलेगा, बहुत दिक्कत है यहाँ पर आप बहुत अच्छा तरह से कर सकते हैं। और डीजे यहाँ पर आपको कुछ डीजे चाहिए तो देखिए डीजे का भी है, सब कुछ दिया हुआ है। देखिए 2018 और यहाँ पर बहुत ही अच्छा तरह से कर सकते हैं आप सब कुछ। बॉलीवुड देखिए आप बॉलीवुड का कर सकते हैं, बहुत अच्छा दिया हुआ है। और सामने को ट्रेन जा रहा है, सुनाई नहीं दे रहा कुछ जाते हैं। और ये पन्ने यहाँ पर पन्ने कुछ चाहिए तो देख सकते हैं। देखिए पेंसिल का चाहिए, कानून चाहिए, कुछ मैसेज का चाहिए, समिट का चाहिए, सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है। जितना चाहे उतना कर सकते हैं। और ज़्यादा कुछ दिया नहीं है, चलिए यहाँ पर कोई साइन इन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक डाउनलोड किया हुआ है तो देखिए फेवरेट में आ गया है, लाइक कर दिए हैं, मुझे फेवरेट में आ गया है। और यही वीडियो को ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा नया आए तो मेरे चैनल में। और ऐसे हम नया वीडियो लाते रहेंगे और अच्छा वीडियो लाते रहेंगे। आप सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा।